गाय धूप में खेती कर रहा होता है कि अचानक उसे अपने बच्चे के रोने की आवाज सुनाई देती है। वो तुरंत काम छोड़कर आवाज की ओर भागता है। गाय देखती है कि उसका बच्चा कुएं में गिर गया है। गाय जोर जोर से मदद के लिए आवाज देती है, लेकिन कोई नहीं आता। इधर गाय का बच्चा धीरे धीरे पानी में डूब रहा होता है। तभी एक कबूतर आती है और अपने पंखों में रस्सी लेकर कुएं के अंदर जाती है और गाय के बच्चे को रस्सी से पकड़कर ऊपर निकाल लाती है। गाय और उसका बच्चा खुश होकर गले मिलते हैं, लेकिन कबूतर रोने लगती है क्योंकि किसी ने उसे लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।